कर आती हूँ, फिर दाना चुगने चलेंगे। मुनमुन नदी किनारे पानी पीने जाती है और जब वो वहाँ पानी पी रही होती है तभी वहाँ मवाली कबूतर आकर उससे बोलता है। ओ मुनमुन चिड़िया, बड़ी प्यासी प्रतीत होती हो। हाँ तो तुमको क्या, अपना काम करो। तुम्हारे घोंसले में रखा पानी तो नहीं पी रही ना। अरे तुम कहो तो मैं तुमको अपने घोंसले का क्या, जंगल के सभी घोंसलों का पानी पिला दूं, लेकिन बदले में तुमको भी तो मेरी प्यास बुझानी होगी। चुपचाप अपने ये घटिया चेहरा लेकर उड़ते बनो, वरना नदी के इसी पानी में डुबोकर तुम्हारी सारी प्यास का अंत कर दूंगी, मवाली कहीं की। मुनमुन इतना बोलकर पानी पीने के बाद उड़कर अपने घोंसले में जाती है, जहाँ वो तैयार होकर गुनगुन के साथ दाना चुगने ऊंची पहाड़ी पर जाती है। तभी रास्ते में मुनमुन को प्यास लगने लगती है और वो गुनगुन से बोलती है। गुनगुना, यार मुझे बहुत प्यास लग रही है, उड़ा नहीं जा रहा। मेरा नाम गुनगुन है, वही रहने दे। तेरा पानी नहीं हूँ मैं जो मुझे गुनगुना कर रही है। और अभी ही तो तू नदी में पानी पी कर आई थी, फिर तुझे प्यास लग गई। तो यार हम इतना उड़ भी तो लिए, प्यास तो लगेगी ही ना। चल कहीं पानी देखते हैं। कैसे प्यासी दोस्त मिली है मुझे। दोनों मिलकर पानी की तलाश करने लगते हैं। तभी मुनमुन की नजर जंगल में एक ड्रिंक की आधी भरी बोतल पर जाती है, जिसे देखकर वो बोलती है। गुनगुन देख, वो बोतल में लगता है पीने के लिए कुछ है, चल उसी से अपनी प्यास बुझाऊं। तो पागल है क्या, कुछ भी मिलेगा पीने लग जाएगी। अगर वो जहर हुआ तो? अरे जहर बस सांपों में होता है। अब शांत रह, मुझे बहुत प्यास लगी है, पीने दे मुझे। मुनमुन नीचे जाकर उस बोतल के रंगीन पानी को नारियल की कटोरी में डालकर पीने लगती है। सारा रंगीन पानी पीने के बाद वो बोलती है। आहा, थोड़ा कड़वा पानी था पर मजा आ गया। चल अब दाने लेने चले। दोनों दाने लेने के लिए उड़ती है, लेकिन अगले ही पल मुनमुन झूमते हुए उड़ने लगती है और वो कभी किसी पेड़ से टकराती तो कभी किसी से। कुछ देर में जब वो नदी के पास पहुँचे तो मुनमुन सीधा नदी में ही गिर गई और ये देखकर गुनगुन रोने लगी। मुनमुन नदी में गिर गई। हाय राम, मेरे दोस्त डूबकर मर जाएगी, कोई तो बचाओ। गुनगुन रो ही रही होती है कि तभी मुनमुन उड़ते हुए नदी से बाहर निकलती है और दोबारा उसमें डुबकी मारती है। ऐसे ही वो 3-4 बार करती है, जिसके बाद वो नशे में झूमती हुई बोलती है। गुनगुना, लगता है वो पानी कुछ ज्यादा ही अजीब था। इतना बोलते ही मुनमुन बेहोश हो जाती है। अगली सुबह वो अपने घोंसले में उठती है। जैसे ही उसकी आँख खुलती है तो वो देखती है कि गुनगुन अभी भी उसी के घोंसले में है और वो उसको उठाकर बोलती है। तुम मेरे घोंसले में क्या कर रही हो? घर नहीं गई क्या अपने? तेरी ऐसी हालत थी क्या जो तुझे छोड़कर घर जाती? कैसी है यार तू, प्यासी है एक नंबर की, और प्यास लगने पर कुछ भी पी लेती है। माफ कर दे यार, क्या पता तो वो रंगीन पानी ऐसा असर करेगा। अच्छा ये सब छोड़, वो क्या है ना, मिष्टी तोती आई थी, उसके छोटे से तोते का नामकरण है, तो उसी में चलना है हमें। चल तैयार हो जा। ठीक है, मैं अभी नहा कर पानी पी कर आती हूँ। मुनमुन नदी के पास पानी पीने उड़ जाती है और गुनगुन घोंसले में बैठी उसका इंतजार करते हुए बोलती है। इस मुनमुन को अगर कोई पानी का कुआं भी तोहफे में दे दे तो भी इसकी प्यास नहीं बुझेगी। दाने से ज्यादा तो ये पानी पीती है, ना जाने इतने से पेट में इतना पानी जाता कहाँ है। कुछ देर में मुनमुन आ जाती है और दोनों मिलकर मिष्टी तोते के बच्चे के नामकरण में पहुंच जाते हैं, जहां जंगल के और भी पक्षी आए हुए थे। उस प्रोग्राम में कोल्ड ड्रिंक्स देखकर मुनमुन बोलती है। अरे वाह, यहाँ तो पीने का बहुत मस्त इंतजाम किया हुआ है। चलो यहाँ आने का कुछ तो फायदा हुआ। मुनमुन कोल्ड ड्रिंक्स देखकर पागल सी हो जाती है और जल्दी जल्दी सारी कोल्ड ड्रिंक्स खत्म कर देती है। प्रोग्राम में आए पक्षी ये सब देखकर हैरान होते हैं कि एक छोटी सी चिड़िया इतनी कोल्ड ड्रिंक्स
कैसे पी सकती है। इसी पर वहाँ मौजूद एक मिंटी चिड़िया बोलती है, ओ प्यासी कौवी, सारी कोल्ड ड्रिंक अकेले ही खत्म कर दी, प्यासन कहीं की। पहली बार तो मैं कौवी नहीं चिड़िया हूँ, मुनमुन चिड़िया। और तुम्हारा क्या जा रहा है? मेरी प्यास ज्यादा है, मैंने ज्यादा पी ली। तुम्हारे कारण यहाँ बाकियों को पीने के लिए कुछ भी नहीं मिला। अरे नदी का पानी